हेलो फ्रेंड्स, मेरा पिछला वीडियो देखने के लिए, लाइक करने के लिए और सब्सक्राइब करने के लिए थैंक यू। इस वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगा सारे स्टेप्स के नाम, स्टेप 1 और स्टेप 2 कैसे करते हैं। स्टेप 1 व्हाइट डेज़ी, जो कुछ ऐसा दिखता है। स्टेप 2 व्हाइट क्रॉस, जो कुछ ऐसा दिखता है। स्टेप 3 बॉटम लेयर, उसके साथ साथ व्हाइट साइड पूरा बन जाता है, जो कुछ ऐसा दिखता है। फोर मिडिल लेयर, जो कुछ ऐसा दिखता है। स्टेप 5 येलो क्रॉस, जो कुछ ऐसा दिखता है। स्टेप 6 येलो पूरा बन जाता है, जो कुछ ऐसा दिखता है। स्टेप 7 अपर लेयर के कॉर्नर पीसेस, जो कुछ ऐसे दिखते हैं। स्टेप 8 आखिरी स्टेप अपर लेयर के एज पीसेस, जो कुछ ऐसे दिखते हैं। वो करने के बाद आपका क्यूब पूरा सॉल्व हो जाएगा। अब हम सीखेंगे स्टेप 1 व्हाइट डेज़ी। उसमें पहले येलो सेंटर पीस ढूंढना है, यहाँ है। अब व्हाइट एज पीस ढूंढना है, यहाँ है। इसको ऐसे बाजू में लाना है। फिर येलो और एक येलो सेंटर पीस ढूंढना है, यहाँ है। इसको यहाँ पे लाना है, यहाँ है। इसको यहाँ पे लाना है। उसके बाद अब एक बाकी है। यहाँ लाना है। उसके बन गया येलो डेज़ी। व्हाइट क्रॉस, उसमें आपको व्हाइट एच पीस के बाजू में के कलर को ढूंढ के मैच करना है सेंटर पीस से, और फिर 2 टाइम ऐसे घुमाना है। अब ग्रीन का हो गया, अब ब्लू, अब ब्लू का हो गया, अब रेड, अब रेड का हो गया, अब ऑरेंज, ये बन गया व्हाइट क्रॉस। इसके आगे के स्टेप्स मैं आपको अगले वीडियो में दिखाऊंगा। इसे लाइक जरूर करना। थैंक यू।